आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि फनी साउंड कहां से ले। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी कॉमेडी वीडियो बनाते हो, कॉमेडी वीडियो आप इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब पे सभी पे अगर अपलोड करते हो, तो अगर आप फनी साउंड अपनी वीडियो में लगाओगे तो आपकी वीडियो बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त होगी, जिससे कि आपकी ऑडियंस देख के खुश भी होगी, वीडियो को लाइक भी करेगी और आपको फॉलो भी करेगी, कमेंट भी करेगी, सब कुछ करेगी। तो आपको फनी साउंड लेने कहाँ से है वो आपको बताऊंगा, और वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहना। और आज की वीडियो में आपको मैं ऐसे दो टॉपिक बताऊंगा, ऐसी दो वेबसाइट बताऊंगा, जिससे कि आप जो MP3 में भी आप डाउनलोड कर सकते हो और वीडियो में भी डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो आपने कई बार देखा होगा कि कॉमेडी वीडियो में जो है फनी साउंड भी लगा देते हैं MP3 में भी और वीडियो में भी लगा देते हैं। तो आपको यही फनी साउंड अब लेने कहाँ से, फ्री में, आपको कोई कॉपीराइट नहीं आएगा, फ्री में आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आप फेसबुक पे देख रहे हो तो हमें फॉलो कर लेना। सबसे पहले आपको आना है अपने गूगल क्रोम में। गूगल में आने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बार में सर्च करना है माई ईसन टेस्ट। ठीक है, आपको इस पे ओके करना है। जैसे आप इस पे ओके करोगे तो ये पहले वाली वेबसाइट आ चुकी है, आपको इसी पे ओके करना है। जैसे आप इस पे ओके करोगे तो आपके सामने यहाँ पे काफ़ी सारे देख सकते हो, एक फनी साउंड है। ये बटन जो आपको दिखना है रेड कलर का, ब्राउन कलर का, ये सब जिन पे भी आप प्रेस करोगे तो ये सब के सब आपके फनी साउंड है। मैं आपको चला के भी दिखा देता हूँ। ठीक है, अब आपको करना क्या है, यहाँ से किसी भी, मान लो मैं इस पर ओके करता हूँ, ठीक है दोस्तों। उसके बाद अगर आप कोई भी, जैसे न्यू ट्रेंड में चल रहा है ना, जो जो ट्रेंड में चलते हैं वो सब यहाँ पे आपको फनी साउंड देखने को मिलेंगे। आपको यहाँ पे इस पे ओके करता हूँ, गो पे। ठीक है, ये भी चल रहा है, ये देखो। तो इस प्रकार से आपको काफ़ी सारे यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ये देख सकते हैं। तो यहाँ से आप कोई भी आप डाउनलोड कर सकते हो। अब करना कैसे है वो भी आपको बताता हूँ। जैसे कि मान लो मैं यहाँ से एक ले लेता हूँ, तो मैं यहाँ से आपको देके दिखाता हूँ कोई भी फनी साउंड। जैसे मान लो ये आ गया, मैं इस पे शेडी वाले पे, मत कर लो। ठीक है, ये आ गया, ये आ गया। ठीक है, अब आपको करना क्या है, मैं ओके करके हूँ। ओके करने के बाद जैसे आ गया, आप इस पर ओके करेंगे। ओके करने के बाद ये वाला आपके सामने आ चुका है, जिस पे हमने ओके किया। अब ये वाला आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नीचे की तरफ आना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है डाउनलोड MP3। इस पे आपको ओके करना है। जैसे आप इसी पे ओके करोगे ना, तो ये आपका जो है डाउनलोड होना शुरू हो चुका है। देख सकते हो आप, ऊपर ऊपर ये आ गया। अब अगर मैं इसको यहीं से ओपन करके दिखाऊँ तो आपको ये देख सकते हो, ओपन किया और ये आ गया हमारे सामने, ये आ गया ना। तो इसी प्रकार से आप कोई भी यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। अगर मैं और भी दिखाऊं तो ये वाला, ये वाला। ठीक है, तो इस पर क्या करूँगा, ब्लैक वाले पे, ब्लैक वाले पे करने के बाद दोबारा डाउनलोड MP3 कर दूंगा, इसको ये डाउनलोड कर देगा। ठीक है, ये तो हो गया MP3 का। अब आप यहाँ से बैक करना। बैक करने के बाद आपको यहाँ पे लिखना है इंडियन, INDIAN, इंडियन मीम टेम्पलेट। ठीक है, इस पर ओके करना है। और ये वाली वेबसाइट जो आपके सामने आई, इस पर ओके कर देना। ओके करने के बाद आपको क्या करना है, आप देख सकते हो आपके सामने यहाँ पे फनी मीम जो है वीडियो वाले आपके सामने यहाँ पे आ चुके हैं, और आप यहाँ से कोई भी है डाउनलोड कर लेना। बस मोर पे ओके कर दो, आपके सामने दूसरी आ जाएगी। ठीक है, इस प्रकार से आप कोई भी डाउनलोड कर सकते हो। अदरवाइज के नीचे भी यहाँ पे आ सकता है, देख सकते हो यहाँ पे एक ये आ गया, इस पर ओके करो। और ये आने के बाद आपको नीचे की तरफ आना, और यहाँ पे आपको मैं चला के दिखाता हूँ इस वीडियो वाले को, इसको भी आप डाउनलोड कर सकते हो। देखो, ठीक है दोस्तों, ये आ गया आपके सामने, आप इसको भी डाउनलोड कर सकते हो। अब करना कैसे है, 3 डॉट पे ओके करना है और यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ गया, डाउनलोड पे ओके कर देना है। और डाउनलोड पे ओके करने के बाद ये आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। तो इसी प्रकार से आपको फनी मीम्स अपनी वीडियो में लगाने हैं और फ्री में आपको ये मिलेंगे। आप कोई भी यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। जैसे एक और ये आ गया, मैं आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, और इसको भी मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। इस प्रकार से डाउनलोड करना और वीडियो को अपने वायरल करना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करना, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।